एगो फूल बन जाई हो, एगो फूल बन जाई। हो गया। भाई फुलवा बना दे वो पे। गाइस आप देख रहे हैं, आप कितना सुंदर लगेगा ये, आप देख रहे होंगे। हो गए। अभी देखिए गाइस ये छीलने के बाद कैसा लगेगा, कितना अच्छा लगेगा। अभी ये ऐसे दिख रहा है। अच्छा ये में इतनी बन जाए ना, वो फूल बन जाए ना। कितना ले अला? 50 रुपया कहली है, 2 पैकेट कहली है तो 50 रुपया लेकर होता। हाँ ले अब कौन वाला है? कठ ले आइल वाला।